हलो फ्रेंड वेल्कम बेक टू मैं चनल दोस्तों आज हम बात करेंगे सर्दियों में लगाई जाने वाली हरी सब्जों के बारे में तो सबसे पहले धनिया हम लगा रहे हैं तो क्यारी को मैं अच्य से तयार कर लिया ए उसमें अच्य से पानी पहले मैंने भर दिया था मिट्टी को प्लेन कर लिया था और इसके बाद धनिय के भीज हमने मिट्टी पे फैला दिये हैं तो आप ग्रोब एग घमले बगर में भी धनिया लगा सकते हैं और हरी सबजें तो आप मिक्स करके भी लगा सकते हैं जैसे कि अब मैं लगाऊंगी तो बीज मैंने डाल दे उसके बाद मिट्टी इस इन बीजोगों में अच्छे से कवर कर देना है तो हरी सबजें को लगाने का तरीका देको अब जैसा ही होता है तो मैं आपको लगा कर दिखा कर दिखा हे曹 ओड धनिया अंवरा लग चुका है धनिया के बाद हम लगा रहे हैं गाजर तो गाजर के बीज मैंने ले लिए इनको भी हमें बिल्कुल सेम उसी तरह से मिट्टी पर फैलाना उसके बाद इन बीजों को हम मिट्टी से अच्छे से ढख देंगे बीजों को आप अच्छे से मिट्टी से ढखें जिससे आपके बीज अच्छे से गिरो हो जाए अगर बाह यह चने लिए हैं तो चने तो आप जो आप किचिन में होते हो चने भी लेकि और उगा सकते हो यह गिरो बैग में काफी असानी से हो जाते हैं घमले में भी आप लगा सकते हो तो इन बीजों को भी मैंने वैसे ही फैलाया जैसे अब धन्य और गाजरी के बीच फैलाया उसके बाद मिट्टी से मैंने को डगदूंगी तो यह हरी सब्जियन आप एक साथ मिक्स करके एक यारी के अंदर भी लगा सकते हो और यहां चाहो तो इस तरह से मेरी तरह अलग-अलग पार्ट बना के भी आप लगा सकते हैं तो यह मेती की बीज मैंने ले लिए और यह भी मैं लगा रही हूँ तो यह चमपा मेती है और यह कसूरी मेती भी इसी से बनाई जाती है तो यह में थोड़ी ज़्यादा है इसके बीज डाल रही हूँ और हरी सबजे तो अगर हम घर में लगाते तो वह ज्यादा अच्छी रहती है बाजयर की जो हरी सबजे हम घर तक लाते हैं लाते-लाते हो खराब भी हो जाते और इतनी फ्रेस भी हो नहीं रहती इन बीजों को मैंने मिट्टी में फैलाने राग निक्छे में इलिए कहा है कर दूँगी भीज मैंने अच्छी से पूरे मिट्टी से ढग दाए उसके बादे नाब पानी श्रीयज बूतल अगरा तैयार हो जाएंगी इस तरह से कम जम जगे में आप हरी सब्जिया तैयार कर सकते हो तो यह मैंने मूली भी किनारे किनारे पर लगा दिए उसके बाद जो पानी हमें देना है इस्प्रे बोटल से दे या फिर हाथ का साहरा लगा कर और डब्बे वगार ऐसे दे सकते बीज हमा खाल खाल आप कर तो यह मैंने मूली किनारे किनारे जांगी झाल खाल वगार उसके प्रिया आप जाव